दादी को एक घर बनाना होता है। तभी दादी जंगल से लकड़ियों को काटने आती है और कबूतर लकड़ियों को अपने पीठ पर रखकर दादी की मदद करता है। फिर दादी और कबूतर दोनों मिलकर घर बनाते हैं। फिर धीरे धीरे दादी और कबूतर एक प्यारा सा घर बना लेते हैं और खुशी खुशी उसी में रहने लगते हैं। लेकिन एक दिन दादी और कबूतर बाजार में सब्जियां खरीदने आते हैं। तभी उसी सड़क पर एक तेज स्पीड से ट्रक आ जाता है और घर को उड़ा देता है। फिर दादी जब बाजार से वापस आती है तो घर को देखकर बहुत रोने लगती है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब